दोस्तों ये है देखिए हरसिंगार का पौधा जिसको हम पारिजात भी बोलते हैं। और ये मैंने वीडियो इसलिए बनाई है क्योंकि इस पे एक फूल आ रहा है, वो भी जून के मौसम में दिल्ली की गर्मी में। और ये शायद फूल इस पर इसलिए आया है क्योंकि मैं इस पे डेली स्प्रे करता हूँ, 2 टाइम पानी देता हूँ। और ये मिट्टी के गमले में है और ये लगभग 1 साल पुराना पौधा है। वैसे अमूमन इस पे फूल आने का टाइम अगस्त सितंबर से लेके नवंबर तक होता है, बट इस मौसम में फूल आना बहुत ही अननेचुरल है।